अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। अच्छा पिज़्ज़ा बनाने के लिए पिज़्ज़ा बेस का भी परफेक्ट होना ज़रूरी है, उसी से पिज़्ज़े का टेस्ट आता है। तो आज मैं आपके साथ जो रेसिपी पिज़्ज़ा बेस की शेयर कर रही हूँ, ये मुकम्मल मेजरमेंट के साथ है। तो पिज़्ज़ा बेस के लिए मैंने सबसे पहले मैदा ले लिया है, 3 कप मैंने मैदा लिया है। इसमें मेजर करके हम शामिल करेंगे हर चीज़। आधा कप दूध का लिया है, उसमें 1 टीस्पून मैंने चीनी का शामिल कर दिया और 1 टेबलस्पून यीस्ट का शामिल कर दिया। इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और एक साइड पे रख देंगे ताकि यीस्ट जो है हमारा एक्टिव हो जाए। इस दौरान मैंने मैदे में आधा कप दही का शामिल कर दिया है, आधा कप ही मैंने ऑयल का शामिल कर दिया है, 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर का शामिल कर दिया और 1 टीस्पून ही सॉल्ट का शामिल कर दिया है। सब चीज़ों को एक दफ़ा हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस दौरान हमने जो यीस्ट रखा था वो भी एक्टिव हो गया है, वो इसमें शामिल कर देंगे हम और सब चीज़ों को अच्छे से हम इकट्ठा कर लेंगे। ये बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट है। इस तरह से आप बनाएंगे तो जो भी कोई बिगनर्स हैं उनको भी बहुत आसानी के साथ बेहतरीन पिज़्ज़ा की जो बेस है वो तैयार हो जाएगी। ये देखिए, अब हमने इसको स्ट्रेच कर करके गूंदना है। एक हाथ से हम इसको होल्ड करेंगे और दूसरे हाथ से हम इसको स्ट्रेच करेंगे। पिज़्ज़ा की डो जितनी अच्छी तरह गूंदी जाए उतना ही उसका अच्छा रिज़ल्ट आता है। जैसे जैसे हम इसको स्ट्रेच करते जाएंगे तो जो इसमें ग्लूटेन होता है वो फॉर्म होगा और इससे बहुत अच्छी से हमारी डो तैयार हो जाएगी। 10 मिनट के लिए मैंने इसको अच्छे से स्ट्रेच कर लिया और डो हमारी जो है बिल्कुल अच्छे से रेडी हो गई है। अब बाउल को हम ग्रीस कर लेंगे थोड़े से ऑयल के साथ और इसमें हम जो अपनी पिज़्ज़ा डो है उसको रख के और कवर कर देंगे। क्लिंग रैप से कर दें या किसी भी चीज़ से कर दें आप कवर, और कवर करके इसको गर्म जगह पे रख दें ताकि ये राइज़ हो जाए। ये देखें, डो जो है हमारी राइज़ हो गई है बहुत अच्छे से। इसको पंच कर लेंगे और इस डो से मैं फिर पिज़्ज़ा तैयार करूँगी। पिज़्ज़ा की रेसिपी देखने के लिए बग़ैर चीज़ के मैं पिज़्ज़ा बनाऊँगी और आपने ज़रूर देखना। ये देखें, डो कितनी अच्छी है, इसके अंदर बहुत अच्छी सी जाली भी बन गई है और इसी तरह मैंने इसको फिर बेल के और इससे पिज़्ज़ा तैयार कर लिया था। इसको देखें, बेलना भी बहुत आसान है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, ना ये चिपक रही है और ना ही इसको हैंडल करना मुश्किल है। बहुत अच्छी सी पिज़्ज़ा डो हमारी तैयार हो गई है, परफेक्ट है। इससे आप डोनट्स भी तैयार कर सकते हैं, बन भी बना सकते हैं, बहुत सी चीज़ों के लिए ये डो इस्तेमाल हो सकती है। तो आपने ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है और मुझे बताना है कि कैसी बनी आपकी रेसिपी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर